हम लोग आए हैं मॉल रोड। यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है आज। ये देखिए कितना ज़्यादा भीड़ है और हम लोग घूमने के लिए आए हुए हैं और मज़ा आ रहा है यहाँ पे। ये देखिए और जो है हमारे साथ हैं मिस्टर अमित अम्मी ब्लॉग्स को फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए और देखिए यहाँ पे कितनी ज़्यादा भीड़ है और इस भीड़ का हम लोग आनंद लेते हुए आगे को बढ़ते हुए जा रहे हैं। 4 लोग हैं हमारे साथ जो कि हम लोग आए हैं यहाँ पे अभी इवनिंग में और बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे। और देखिए ये क्या नज़ारा है और बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है यहाँ पे और मज़ा आ रहा है हम लोगों को घूमने में। तो आप लोग भी देखिए और इन्जॉय करिए कैसा लग रहा है। देखिए भीड़ बहुत ज़्यादा है और आप लोग भी आइए मसूरी घूमने के लिए, आपको भी मज़ा आएगा यहाँ पे घूम के और एंजॉय करेंगे आप लोग। तो यही होता है घूमने का मज़ा घूमने के टाइम पे। और आप लोग मसूरी ज़रूर से ज़रूर आएँ घूमने के लिए। यहाँ पे हो गया है थोड़ा सा कम क्राउड क्योंकि बहुत ज़्यादा था अभी पीछे, तो आपने देखा होगा थोड़ा सा यहाँ पे क्राउड कम है। आगे चलता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ कितना ज़्यादा क्राउड हो रहा है। दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखिए मैं पहुँच गया है क्राउड के पास। देखिए कितना ज़्यादा क्राउड है यहाँ पे, भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा है गाइस। यहाँ पे है ये देखिए भीड़ और यहाँ पे है बहुत अच्छी सी शॉप और यहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं। जब भी आए मसूरी में तो ये सारी शॉप हैं, यहाँ पे आप अच्छी शॉपिंग कर सकते हैं और बहुत ही सस्ती चीज़ें मिलती हैं। ऐसा कुछ नहीं है, लोग बोलते हैं बहुत महंगा मिलता है मॉल रोड पे, बट ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे बहुत सस्ती सस्ती चीज़ें मिलती हैं। तो ये देख लिए कितने लोग यहाँ पे शॉपिंग भी कर रहे हैं और यहाँ पे आप एंटीक पीस के कपड़े और एनीथिंग कुछ भी ले सकते हैं। तो बहुत अच्छा हो रहा है अभी। यहाँ पे एनिमल्स भी हैं, पेट वगैरह देखिए कितने खूबसूरत खूबसूरत से हैं। और यहाँ पे मंकी भी घूमते रहते हैं। ये देखिए कितने खूबसूरत मंकी हैं यहाँ पे, जो कि ये मैं दिखा रहा हूँ आपको। और सारे लोग एंजॉय भी कर रहे हैं इस चीज़ों को। तो आप लोग मसूरी ज़रूर से ज़रूर घूमने आएँ। और देखिए यहाँ पे रिक्शा भी चलता है, आप इसका भी आनंद ले सकते हैं और इसमें बैठने के बाद बहुत मज़ा आता है। तो गाइज़ आज बहुत ज़्यादा भीड़ है, संडे है तो लोग बहुत ज़्यादा घूमने के लिए यहाँ पे आते हैं। तो आज के दिन क्राउड रहता है। ये देखिए लोग एंजॉयमेंट कर रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं और यहाँ पे लाइव सिंगिंग हो रहा है। ये देखिए तो आप इन सारी चीज़ों का एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे लाइव सिंगिंग हो रहा है गाइस और यहाँ पे लोग सेल्फी वगैरह लेते हैं गाइस। ये देखिए सेल्फी पॉइंट है, आई लव मसूरी लिखा हुआ है यहाँ पे, मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए कितना खूबसूरत सा है ये गाइस। तो यहाँ से कुछ व्यू दिखता है ऐसा। ये देखिए कितना खूबसूरत सा व्यू है और बहुत ही अच्छा वेदर है। ये देखिए कितना प्यारा दिख रहा है, कितना खूबसूरत सा व्यू है। आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू गाइस।